मुझे पता है कि मेरी दुआओं ने तुम्हें ठीक ही रखा होगा, मगर यहाँ मैं ठीक नहीं हूँ, और मैं जानता हूँ कि मेरे ठीक ना होने से तुम्हें फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो मोहब्बत और वो तड़प अब तुम में नहीं रही जो पहले थी। मैंने बहुत इंतजार किया इस बात का कि तुम पहले की तरह हो जाओगी, मगर ये नहीं हुआ। मैं नहीं जानता कि इसकी वजह क्या है, लेकिन इतना जानता हूं कि तुम्हारा मुझे नजरअंदाज करना मुझे धीरे धीरे मार देगा। तुम्हें याद है वो दिन जब तुमने कहा था कि समाज हमारे जिस्म को एक दूसरे से अलग कर सकता है, लेकिन हमारी आत्मा हमेशा एक रहेंगी। मगर यहां तो तुमने आत्मा को ही बांट दिया। वो भी वक्त था जब तुम मेरे लिए रात रात भर जागा करती थी, मगर अब आलम यह है कि मैं तुम्हारी एक झलक देखने भर को तरस गया हूं। शायद तुम्हें याद हो, लगभग 2 साल पहले मैं रात के 8 बजे ठिठुरते हुए सड़क से मैसेज करता था तुम्हें, कभी बाया हाथ पॉकेट में तो कभी दाया हाथ। बड़ी ठंड थी उन दिनों, मैं ठीक से टाइप भी नहीं कर पा रहा था, और तुम घर में बैठी मुझे रिप्लाई दिया करती थी। मैं रात रात भर ठंड में छत की सीढ़ियों पर बैठा तुमसे बातें करता था। मैं रात भर जागा हूं पहले तुम्हारे सोने के इंतजार में, और आज तुम कितनी आसानी से कह देती हो बिजी हूं। सोने से पहले तुम्हारा फेसबुक टाइमलाइन देखता हूं, खुद से बचाकर तुम्हारी हर पोस्ट के कमेंट पढ़े हैं मैंने। आज भी मेरा हर व्हाट्सएप स्टेटस सिर्फ तुम्हारे लिए लगता है, और तुम हर बार उसे नजरअंदाज कर देती हो। मुझे देखकर तुम्हारा ऑफलाइन हो जाना मेरे लिए बिल्कुल वैसा है जैसे पानी बिना तड़प रही मछली की झटपटाहट होती है सांसों के लिए। ये सब मुझे धीरे धीरे मार देगा। मेरी आंखों का सारा पानी अब सूख चुका है, दिल के साथ साथ मेरा लहजा भी खुश खोने लगा है। मुझे याद नहीं आखिरी बार मैं कब हंसा था। मेरी खुशियां मेरे चेहरे से अपना डेरा उठा चुकी हैं, और उसकी जगह उदासियों ने ले ली है। ये सब बस इसलिए है क्योंकि तुम अब वो नहीं रही जिसे मैंने बेपनाह प्यार किया था। याद रखना, मेरे पास खोने को पहले भी कुछ नहीं था, और तुम्हारे बाद भी कुछ नहीं रहेगा। मगर याद रखना, मैं नहीं रहा तो तुम वो खो दोगी जिसकी ख्वाहिश में लोगों की उम्रें बीत जाती हैं, क्योंकि जितना मैंने तुमको चाहा है उतना चाह लेना किसी और के बस की बात नहीं। मैं वजह नहीं जानता कि आखिर तुम ऐसी कैसे हो गई, लेकिन अब भी वक्त है तुम्हारे पास, इससे पहले कि मैं पूरी तरह से लाश हो जाऊं। प्रेम समझौता नहीं करता, जो समझौता कर ले वो प्रेम नहीं कर सकता। मैंने भी नहीं किया, और मैं तुम पर थोप नहीं रहा कि तुम समझौता करो। जिंदगी तुम्हारी है, फैसला भी तुम्हारा होगा। हंसता हूं, मुस्कुराता हूं, बस इसलिए कि कोई उदासी की वजह जानकर मेरी हर बार लुट जाने वाली किस्मत पर तरस ना खाने लगे। तरस शब्द ही नहीं पसंद मुझे, तुमसे भी नहीं। यही कहा था ना मैंने कि अगर तुम खुद के लिए मुझे पाना चाहो तभी कोई कोशिश करना, ये सोचकर कोई कोशिश ना करना कि मेरा हाल बेहाल है। मैं तो रोज रोज खुद में से खत्म हो ही रहा हूं, वैसे भी हमेशा जिंदा रहना किसको है।
तुम्हें चाहोगी तो तुम लौटा दोगी मेरा वो प्यार जिसे तुम भूल रही हो, और ना लौटा सकी तो मेरी टूटती सांसें तुम्हें भी माफ कर देंगी, वैसे ही जैसे औरों को किया है।